हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू फार्मा कंसल्टेंट चैनल। क्या आपको कभी बिना किसी वजह की हिचकी आई है और फिर सोचा कि किसी ने याद किया होगा? आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हिचकी आखिर होती क्यों है और इसका क्या साइंस है। हिचकी यानी हिकअप्स तब होती हैं जब आपके डायफ्राम में एकदम से स्पैज्म हो जाता है। डायफ्राम एक मसल है जो आपके लंग्स के नीचे होती है और सांस लेने में हेल्प करती है। जब ये मसल अचानक से कॉन्ट्रैक्ट करती है तो आपके वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं और हिक वाली आवाज आती है। पर ये स्पैज्म होता क्यों है? इसका क्या रीजन है? इसका रीजन हो सकता है, पहला, अगर आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या ज्यादा स्पाइसी फूड लेते हैं। दूसरा, कोई फिजी ड्रिंक्स लेते हैं या अल्कोहल कंज्यूम करते हैं। तीसरा, कभी कभी स्ट्रेस या एक्साइटमेंट की वजह से भी हिचकी आ सकती है। और अगर आप ठंडी हवा या ज्यादा गर्म टेम्परेचर का एक्सपोजर लेते हैं तो भी डायफ्राम इरिटेट हो सकता है। आपको पता है, इससे रिलेटेड एक फन फैक्ट भी है। सबसे लंबी हिचकी रिकॉर्ड एक इंसान को 68 साल तक चली थी। इमेजिन कीजिए। अगर हिचकी नहीं रुक रही है तो आप ये ट्राई कर सकते हैं। पास से पानी का ग्लास पी लीजिए, अपनी सांस को कुछ सेकंड के लिए रोक के रखिए या फिर किसी चीज को अच्छे से चबाइए जैसे कि शुगर। लेकिन अगर हिचकी 48 आवर्स से ज्यादा कंटिन्यू करे तो डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, अब आपको समझ आ गया होगा कि हिचकी क्यों होती है और इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें